जी दोस्तों, आप देख सकते हैं कितनी बुरी हालत में ये भैंसें हैं भरी हुई इस ट्रक के अंदर, जिस ट्रक को अभी अभी हमारे द्वारा पकड़ा गया है। बुरी तरह से ये बेचारी भूख प्यास से मरी हुई है। इनकी गर्दनें कटी हुई है, इनके हाथ पैरों की हड्डियां टूट गई हैं, बुरी तरह से इनको ठूसा गया है और तब इनको तस्करी करके लाया जा रहा है। ट्रक के लोहे से लग लग के इन मासूम बेजुबानों की हालत आप देख सकते हैं। इन निर्मम भैंसों की, जिन भैंसों का दूध कल तक आप लोग पिया करते थे, आज उन्हीं भैंसों को हम ही लोगों के द्वारा बेच दिया गया इन कसाईयों के हाथों। आप देखिए, डबल पार्टीशन करके इन ट्रकों को लाया जा रहा है दिल्ली से। दिल्ली हाईकोर्ट से एक PIL जीतने के बाद अब दिल्ली छोड़कर ये लोग गाजियाबाद को इन्होंने अपना ट्रांसपोर्टेशन का गढ़ बना लिया है। आप देख सकते हैं इन यूपी पुलिस के जवानों को। आप लोग जब अपने घरों में सो रहे हैं तो ये यूपी पुलिस के जवान हमारे साथ इन ट्रकों को, इन भैंसों को बचाने में, इन ट्रकों को पकड़वाने में हमारी मदद कर रहे हैं। अपने पुलिस PSOs की मदद से ये ट्रक हमारे द्वारा गाजियाबाद में पकड़ा गया। उसके बाद पुलिस को सूचना दी गई और अब पुलिस हमारी मदद के लिए और इन भैंसों को बचाने के लिए हमारे साथ यहाँ पर मौजूद है। देखिए दोस्तों, हम लोग जिस तरह से गौरक्षा की बात करते हैं, तो मैं आप लोगों को एक बात बता देता हूँ कि जब तक ये भैंसें नहीं बचेंगी तब तक हम गायों को भी नहीं बचा पाएंगे, क्योंकि जितने भी स्मगलर हैं इन भैंसों की आड़ में ही गायों को काट रहे हैं। योगी आदित्यनाथ जी की सरकार आने के बाद हमने सोचा था कि स्मगलिंग पर पूरी तरह से प्रतिबंध लग जाएगा, लेकिन आप ये देख सकते हैं गाजियाबाद का इलाका विजयनगर पुलिस स्टेशन का जुरिडिक्शन लगता है। FNG ये हाईवे है जो कि नया बनाया गया है जनता की सुख सुविधा और जाम से निजात दिलाने के लिए, लेकिन कसाईयों ने इस तरह के हाईवेज को अपना स्मगलिंग का अड्डा बना लिया है। इस हाईवेज का यूज आम जनता से ज़्यादा ये कसाई स्मगलिंग के लिए लगा रहे हैं, क्योंकि इस तरह के हाईवेज पर अमूमन तौर पर चेकिंग की सुविधा नहीं हो पाती। बैरिकेडिंग लगाना पुलिस या प्रशासन के लिए पॉसिबल नहीं होता, क्योंकि बहुत तेज़ी से यहाँ से जो व्हीकल हैं वो गुजरते हैं। लेकिन इसी चीज़ का फ़ायदा अब ये स्मगलर उठा रहे हैं और इन बेजुबान भैंसों की तस्करी करके इन्हें अवैध बूचड़खानों में ले जा रहे हैं। सींग से सींग टकरा रहे हैं। देखिए, ये बेचारी अपना दर्द भी बयान नहीं कर सकती। जिन जिन लोगों ने इनका दूध पिया है, आज उन सब का कर्तव्य है इन जानवरों को बचाने का। रात के करीब